क्या आपको पता है कि ये साउथ का सुपरस्टार कार वॉश करता था? तो बचपन में इस लड़के के साथ एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था। इसके दिमाग में एक सीरियस ट्यूमर था और सालों के इलाज के बाद जब वो ठीक होता है तो वो अपना गुजारा करने के लिए फिल्म स्टूडियो के बाहर कार वॉशिंग का काम करता था। जब रजनी सर ने उस लड़के का डांस देखा तो वो इतने ज्यादा इम्प्रेस हुए कि वो अपनी फिल्म उजाई पल्ली में बैकग्राउंड डांसर बना लेते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ राघव लॉरेंस की। और तुम बिलीव नहीं करोगे कि डॉन नंबर 1 और रिटर्न ऑफ द रेबल जैसी सुपर हिट फिल्म में राघव लॉरेंस ने ही डायरेक्ट की है।